नमस्कार बंधु बान्धवी हकल मोर यूट्यूब चैनल तुलै आपनालोकक पुनर्बार स्वागतम जनाइसु। आजि मय डिब्रुगढ़ यूनिवर्सिटी बीएड कॉमन एंट्रेंस टेस्ट 2020 पेपर खनर परा केतामान इम्पोर्टेन्ट रिजनिंगर क्वेश्चन आपनालोकर लगत डिस्कस करिम। आगते एटा भिडियोत अलरेडी मय 2020 पेपर खनर परा इम्पोर्टेन्ट केतामान रिजनिंगर क्वेश्चन डिस्कस करि थैसु। जदि आपनालोके सुवा नाय तेंते मय प्लेलिस्टर लिंक डेस्क्रिप्शन बक्सत दि दिम, तात गय आपनालोके साबुके पारे। फर्स्ट क्वेश्चन टु सक एतु एटा सिटिंग अरेंजमेन्टर क्वेश्चन हय। Read the following information to answer the given question. ইয়াত তিনটা ইনফৰমেচন দিয়া আছে, এই তিনটা ইনফৰমেচনৰ পৰাই আমি কোৱেশ্চনটো সলভ কৰি উলিয়াব লাগিব। ফাৰ্ষ্ট পইণ্টটো দিয়া আছে A B C D E F are sitting in a row. A B C D E F ছটা এলফাবেট আছে, এটা ৰত বহি আছে, অকে? সো আমি এই কোৱেশ্চনটো সলভ কৰিবৰ বাবে এনেকে ড্ৰ কৰিব লাগিব, এটা ৰত ছটা এলফাবেট এ বি সি ডি বহি আছে, কিন্তু কোন কত বহি আছে আমি নাজানো, সেইটো আমি ফার্স্ট এরেঞ্জ কৰিব লাগিব এই তিনটা ইনফরমেশন ইউজ কৰি পেলাই, অকে? সো 1 2 3 4 5 6 এনেকে ছটা এলফাবেট এই ৰটোত বহি আছে, অকে? আমি দুটা ডায়াগ্রাম ড্ৰ কৰিম দুটা পসিবিলিটিৰ কাৰণে। কিয় দুটা পসিবিলিটি মই ড্ৰ কৰিছো আপোনালোকে কোৱেশ্চনটো কৰিলে গম পাই যাব। Next sock E and F are in the center, A and B are at the ends. A aru B ends ot ase boli koise, okay? Kintu A aru B kuntu end ot ase hetu kua nai. Etu end tu thakibo pare, A etu end tu thakibo pare, hoine? So A aru B ami end ot put kori dim. Aru second possibility moi A phale put korim, etu end ot put korim, aru B etu end ot put korim. ওকে, এতিয়ালৈকে আমি গম নাপাওঁ কোনটো ৰাইট আৰু কোনটো ৰং, কোনটো পচিবিলিটি ৰাইট আৰু কোনটো পচিবিলিটি ৰং, অকে? নেক্সট অক ই এন এফ আৰ ইন দ্য চেণ্টাৰ, ই আৰু এফ চেণ্টাৰত আছে বুলি কৈছে, অকে? ই আৰু এফ চেণ্টাৰত আছে, এটা পচিবিলিটিত এনেকে পুট কৰিছো আৰু এটা পচিবিলিটিত মই ই আৰু এফ এনেকে পুট কৰিছো, অকে? নেক্সট অক চি ইজ চিটিং অন দ্য লেফ্ট অফ এ বুলি কৈছে, এৰ লেফ্টৰ ফালে সি আছে বুলি কৈছে, অকে? সো থাৰ্ড পইণ্টটোত কৈছে যে এৰ লেফ্ট চাইডে সি বহি আছে। এতিয়া এৰ লেফ্ট চাইডটো কোনটো হ'ব? আপোনাৰ লেফ্ট চাইড যোনফালে হ'ব, এৰো লেফ্ট চাইড সেইফালে হ'ব, মানে এইটো চাইডে হ'ব এৰ লেফ্ট চাইড, হয়নে? সো এতিয়া ফাৰ্ষ্ট ডায়াগ্ৰামটোত চাওক, এৰ লেফ্ট চাইডে চিটিং এৰেঞ্জমেণ্ট আছেনে নাই, ডেট মিনচ ফাৰ্ষ্ট পচিবিলিটিটো আমাৰ কেনচেল হৈ যাব, অকে? এতিয়া ছেকেণ্ড পচিবিলিটিটো চাওক, এৰ লেফ্ট চাইডে দুটা চিট আছে, হয়নে? সো চি ইয়াতো বহিব পাৰে বা ইয়াতো বহিব পাৰে আমি এতিয়ালৈকে গম নাপাওঁ। সো এতিয়া কুৱেশ্যনটো হৈছে হু ইজ চিটিং থ্ৰী প্লেচেছ অন দ্য ৰাইট অফ ডি, ডিৰ ৰাইট চাইডে থাৰ্ড প্লেচত কোন বহি আছে সেইটো আমি উলিয়াব লাগে, অকে? আমি এতিয়া ডিৰ পজিশ্যনটো নাজানো, এই এৰেঞ্জমেণ্টটোত ডিৰ পজিশ্যনটো নাজানো, যদি আমি ডি ইয়াত পুট কৰো ডিৰ ৰাইট চাইড এইটো চাইডে হ'ব, কিন্তু এইটো চাইডে থ্ৰী প্লেচেছ নাই, ডেট মিনচ ডি ইয়াত নবহিব, ডি বহিব এইটো পজিশ্যনত, অকে? ডেট মিনচ চি বহিব ইয়াত। সো কুৱেশ্যনটো হৈছে হু ইজ চিটিং থ্ৰী প্লেচেছ অন দ্য ৰাইট অফ ডি, ডিৰ ৰাইট চাইডে থ্ৰী প্লেচত থাৰ্ড প্লেচত কোন বহি আছে, ডিৰ ৰাইট চাইড এইটো হয়, ডিৰ ৰাইটৰ ফালে থাৰ্ড প্লেচত কোন বহি আছে, 1 2 3 চি বহি আছে, হয়নে? সো আমাৰ আনচাৰটো কোনটো হ'ব, অপশ্যন বি চি। নেক্সট কুৱেশ্যনটো চাওক, ফাইণ্ড আউট দ্য অড নাম্বাৰ ইন দ্য ছিকুৱেঞ্চ, ইয়াত এটা নাম্বাৰ ছিৰিজ দিয়া আছে, এই নাম্বাৰ ছিৰিজটোৰ পৰা আমি অড নাম্বাৰ ফাইণ্ড আউট কৰিব লাগে, অকে? সো ফাৰ্ষ্ট মই ইয়াত নাম্বাৰ ছিৰিজটো লিখি লৈছো। এতিয়া চাওক 126ৰ লগত আমি যদি 1+ কৰো দেন আমি 127 পাওঁ, হয়নে? 127ৰ লগত আমি যেতিয়া 3+ কৰো 130 পাওঁ, 130 লগত আমি যেতিয়া 5+ কৰো 135 পাওঁ, অকে? 135ৰ লগত যেতিয়া আমি 7+ কৰো তেতিয়া আমি 142 পাওঁ, আৰু 142ৰ লগত যেতিয়া আমি 9+ কৰো তেতিয়া আমি 151 পাওঁ, অকে? সো এতিয়া চাওক
सीरीज तो कैने गई आस वन प्लास थ्री प्लास फाइव प्लास सेवेन प्लास नाइन माने गुटेक अड नम्बर होने अड नम्बर सीरियल गई आस सो नाइन पीछे नेक्स्ट अड नम्बर तो हम नाइन पीछे नेक्स्ट अड नम्बर तो हम इलेवेन डेट मीन्स वन फिफ्टी वानर इलेवेन प्लास कर लगे सो वान फिफ्टी वानर इलेवेन प्लास कर पा वन सिक्सटी टू पा ओके इतना चौक इतना वन सिक्सटी टू हम लगे नियम मते कि क्वेश्चन तो वन सिक्सटी फाइव दिया आसे ओके डेट मीन्स आमार अड नम्बर तो 165, ओके 165 नहब इतना 162 किंतु क्वेश्चन तो 165 दिया आसे सो ए नम्बर सीरीज तो अड नम्बर तो हम 165 सो आम अड नम्बर टे फाइंड आउट कैसे सो कौन अपशन करेक्ट हम अपशन सी तो करेक्ट हम 165 सो अपशन सी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन तो सक ये रैंकिंग क्वेश्चन इन ए क्लास टेस्ट की ऑक्युपाइज फिफ्थ पोजिशन फ्रम द टप एंड ट्वेंटी फिफ्थ फ्रम द बटम हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर देयर इन द क्लास सो कैसे क्लास टेस्ट एटा क्लास टेस्ट क्यू ऊपर परा फिफ्थ पोजिशन आहिसे आरु तलर फल ट्वेंटी फिफ्थ पोजिशन आहिसे ओके एतिया आमी उलियाब लागे जे क्लास टू टोटल किमानटा स्टूडेंट्स आसे ओके सो एनेको टाइप अफ क्वेश्चन आहिले आपनालोके एटा फर्मुला यूज करी सल्व करिब पारिब आरु हे फर्मुलाटो हैछे एतु सो या टोटल स्टूडेंट लिया कैसे हैने सो टोटल स्टूडेंट्स इज इक्वल्स टू पोजिशन अफ किऊ सो क्वेश्चन तो किऊ कथा कैसे सो इतना मैं किऊ लिखी सो पोजिशन अफ किऊ फ्रम टप प्लास पोजिशन अफ किऊ फ्रम बटम माइनास वान सो पोजिशन अफ किऊ फ्रम टप टपर पर किऊर पजिशन इतना दिया आस फिफ्थ सो इतना लिखीम मैं फाइव प्लास पजिशन अफ किऊ फ्रम बटम तलर फल किऊर पजिशन ट्वेंटी फिफ्थ सो इत मैं ट्वेंटी फाइव लिखीम देन माइनास वान सो फाइव प्लास ट्वेंटी फाइव कि हम थार्टी माइनास वान हुईच इज ट्वेंटी नाइन डेट मीन्स क्लास टू टोटल स्टूडेंट्स कि ट्वेंटी नाइन ओके सो कौन अपशन करेक्ट हम अपशन सी ट्वेंटी नाइन इज द राइट आन्सार। नेक्स्ट क्वेश्चन तो सक एरेज द फलोईंग वर्ड्स इन ए लजिकल अर्डर इतना कटामान वर्ड दिया आसे हे वर्ड कटा आम लजिकल अर्डार एरेज कर लगे सो कि दिया आसे इतना सक ट्रेवल डेस्टिनेशन पेमेंट बार्थ और सीट नम्बर रिजार्भेशन एवेलेबिलिटी अफ बार्थ और सीट फर रिजार्भेशन सो जदि आपनालोके ट्रेनत करबात ट्रेवल करिब बिचारे आपनालोके कि करिब फर्स्ट अफ अल लास्ट लेके यात दिया आसे ओके सो हेटुके आमी लॉजिकल अर्डर अरेंज करिब लागे सो आपनालोके करबात फुरिब जाब बिचारिले फर्स्ट आपनालोकर डेस्टिनेशन तो कि हब आपनालोके कत फुरिब जाब हेतु डिसाइड करिब सो फर्स्ट पॉइंट तो हब पॉइंट टू डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन तो सिलेक्ट करा पिसत आपनालोके ट्रेनर सीट बुक करिब आपनालोके ट्रेनर सीट बुक करा आगत फर्स्ट साबो जे बार्थ बा सीटर एवेलेबिलिटी आसे ना एवेलेबल है ना सीट रिजार्भेशन सो नेक्स्ट पॉइंट सिक्स तो ओके सो जब आप गम पाबे रिजार्भेशन सीट एवेलेबल आसे सीट तो रिजार्व कर पेमेंट कर पॉइंट थ्री पेमेंट नेक्स्ट पेमेंट कर पीछे सीट तो अपना रिजार्व हो जा ओके सो नेक्स्ट आइब पॉइंट फाइव रिजार्भेशन आपनालोकर सीट तो रिजार्व हर पीछे आपनालोकर बार्थ बा सीट नम्बर कौन तो है आपनालोके गम पाई जाबो तार पीछे सो नेक्स्ट पॉइंट फोर आइब एंड देन लास्ट आपनालोके कि करिबो हे ट्रेन खनत आपनालोके निजर डेस्टिनेशन ले ट्रेवल करिबो सो लास्ट आइब पॉइंट वन ट्रेवल सो आमार लजिकल अर्डर तो हैछे टू सिक्स थ्री फाइव फोर वन सो कौन अपशन आस टू सिक्स थ्री फाइव फोर वन अपशन सी आस टू सिक्स थ्री फाइव फोर वन सो अपशन सी इज द करेक्ट आन्सार। नेक्स्ट क्वेश्चन तो सक इफ सेवेन स्टार थ्री स्लेस एट स्टेन्स फर एट्टी देन एट स्लेस टू स्टार नाइन इज सो क्वेश्चन तो सेवेन स्टार थ्री स्लेस एटर भेल्यू दिया आस हुईच इज एट्टी एटिया आम एट स्लेस टू स्टार नाइनर भेल्यू तो उलियब लगे ओके सो क्वेश्चन तो कैसे सेवेन स्टार थ्री स्लेस एट तार भेल्यू तो एट्टी एट स्लेस टू स्टार नाइनर भेल्यू तो उलियब लगे
ओके सो यात सक जदि आमि स्टारर ठाइत प्लास साइन पुट करू तेतिया आमि किमान पाम 7 प्लास 3 इज इक्वल्स टू 10 पाम हयने जदि आमि स्लेशर ठाइत मल्टिप्लाई साइन पुट करू तेतिया कि होबो 10 मल्टिप्लाई 8 7 प्लास 3 10 पालो देन 10 मल्टिप्लाई 8 किमान होबो 8 10 जार 80 हयने दैट मीन्स स्टार माने होसे प्लास साइन आरो स्लेश माने होसे मल्टिप्लाई साइन ओके सो एतिया 8 स्लेश 2 स्लेशर ठाइत आमि कि पुट करिम मल्टिप्लाई साइन 8 मल्टिप्लाई 2 सो 8 2 जार किमान 16 आरो स्टार साइन माने होसे प्लास सो 16 प्लास 9 किमान होबो 16 प्लास 9 होबो 25 होइने सो आमार आन्सार टु लाइगल आमार आन्सार टु होबो अप्शन बी 25 सो अप्शन बी इज द करेक्ट आन्सार ओके